समस्त को सादर नमस्ते। सर्वव्यापक ईश्वर परमात्मा परमेश्वर विश्वर समस्त देवादेवी देवात्मा गुरु इष्ट गुरु समस्त आशीर्वाद आपण मैंने समस्ते भल था खुशी था स्वस्थ था। आपण समस्त को ओडिया आध्यात्मिक यूट्यूब चैनल डिवाइन रेखी केयर को स्वागत। आज वीडियो रे मु आपण मानकु कफ किभली भाव में काढ़े मुझे विषय देखी। जो मानकर खास होता है अत्यधिक खास होता है एवं तंटी हो बा छाती हो कफ जमा है लगुए किभली भाव में घर उपचार करें से विषय आपको देखा। प्रथम गोटे प्रेसर कुकर ने प्रेसर कुकर किसी साधारण टैप वाटर ने गरम करेंगे। यह भितर किसी मात्रा देखो एति मात्रा किसी पिंपलमेंट पकईदे। एवं ढाकुणी देदेवे किंतु हुइसिल देवे नहीं। आस्ते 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 गरम हम एवं आ भितर स्टीम बा बांफ बाहर। देखो बर्तमान बांफ बाहर आरंभ हो गला। एमती गोटे टैप एंगुलर टैप ने पाइप ने रखिले। बर्तमान स्टीम बा बांफ बाहर कर देखिए आपण मैंने नाक पटे 10 थर ने पाटी पटे छाड़े पाटी पटे 10 थर ने नाक पटे छाड़े। ऑटोमेटिक आपणकर जदि कौन कफ थी कि तंत्री हो छाती हो जदि किसी कफ थी आपको बांती आकार में खास आकार में सब बाहर आस। किंतु जदि किसी न था बर्तमान कोरोना टाइम आप रेगुलर एमती बांफ ने निश्वास और प्रश्वास करेंगे 10 थर आप निश्चित भाव में सुस्थ रहे। देखो देखो मु पाटी पटे नहीं नाक पटे छाड़ सारी। बर्तमान नाक पटे नहीं टिके स्टीम करदे कारण नाक पटे नेला बेलू टिके कष्ट हो पारे तेणु टिके स्टीम करदे एवं धीरे धीरे यही भाव में आप घरे दिन को 3 थर हो सका संध्या बेले 2 थर हो अभ्यास करंतु। आपण शरीर में कोरोना थिले भी सर्वाइव कर।